आज हम लोग बात करने वाले हैं टिनाइटस के बारे में। टिनाइटस एक मेडिकल टर्म है। इसका मतलब होता है कि आपको कान के अंदर कुछ आवाज़ें सुनाई दे रही हैं जब बाहर कोई आवाज़ नहीं हो रही है, और ये आवाज़ें जैसे सीटी की आवाज़, झिंगुर की आवाज़, इस तरह की आवाज़ों की तरह हो सकती हैं। आज हम लोग इस वीडियो के अंदर टिनाइटस से रिलेटेड घरेलू उपचार जानेंगे, जिनकी हेल्प से इस टिनाइटस को खत्म तो नहीं पर कंट्रोल जरूर करा सकता है, जिससे ये आपको कम से कम इरिटेट करें और आपके मन को शांत रखें। मैं डॉक्टर मुदित मिश्रा, ईएनटी स्पेशलिस्ट, आज आपसे टिनेटस के घर पे किए जाने वाले उपचारों के बारे में बात करूंगा। सबसे पहली चीज जो हम लोग घर पे कर सकते हैं वो कहलाती है साउंड थेरेपी। दरअसल होता क्या है कि टिनेटस की आवाज आपको सबसे ज्यादा तब महसूस होती है जब बाहर एक्सटर्नल एनवायरनमेंट की आवाजें सारी कट गई हों, स्पेशली रात के समय। क्योंकि रात में सोते समय जब आप कमरे का दरवाजा बंद कर देते हैं, बाहर का सारा साउंड बंद हो गया है, तो उस समय आपको ये आवाजें ज्यादा सुनाई देंगी। क्योंकि जब आपको बाहर की आवाजें नहीं आ रही तो ब्रेन बाहर की आवाजों को प्रोसेस नहीं कर रहा, तो उसको टिनाइटस की आवाज ज्यादा महसूस होती है। क्योंकि जब बाहर की साउंड को दिमाग प्रोसेस नहीं कर रहा होता तो सारा फोकस आपका टिनाइटस की आवाज की तरफ चला जाता है। तो इस चीज को कम करने के लिए जो ऑप्शन आता है उसको हम लोग बोलते हैं साउंड थेरेपी। और इसके लिए जो सबसे अच्छा तरीका रहता है वो रहता है वाइट साउंड, जो आपको यूट्यूब के ऊपर या फिर कई सारी एप्स के थ्रू आपको मिल जाएंगी। करना क्या होता है, जब आप सोने के लिए जा रहे हैं, सोने के लिए जाते समय माइल्ड म्यूजिक आप बैकग्राउंड में चला सकते हैं, या फिर ये व्हाइट साउंड या पिंक साउंड तरह की आवाजें जो हैं आप बैकग्राउंड में चला सकते हैं। बस शर्त यही है कि उनका वॉल्यूम थोड़ा धीमा रखें, जिससे कि आपको रिंगिंग का सेंसेशन भी हल्का सा सुनाई दे, पर बाहर भी कुछ आवाज हो रही हो। तो उससे फर्क ये पड़ेगा कि बॉडी उस आवाज के लिए, यानी टिनाइटस की आवाज के लिए थोड़ा सा हैबिचुअल हो जाएगी, आपका ध्यान कम जाएगा और आप उस आवाज से परेशान कम होंगे और नींद डिस्टर्ब आपकी नहीं होगी। दूसरा तरीका रहता है कि लाउड साउंड के एक्सपोजर से आपको बचाना है। क्योंकि कई बार लाउड साउंड का एक्सपोजर अगर लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए हो रहा हो, जैसे आप हेडफोन को सुन रहे हैं या फिर ईयरफोन से आवाज़ सुन रहे हैं, या फिर आपके वर्किंग इन्वायरमेंट में बहुत तेज आवाज़ होती हो, जैसे फैक्ट्री वर्कर्स, तो उनके अंदर टिनाइटस की आवाज़ बढ़ सकती है। तो ऐसी कंडीशन में पहली चीज़, अगर आप ईयरफोन या हेडफोन यूज़ कर रहे हैं उनका वॉल्यूम 60% से कम रखें, कम देर के लिए यूज़ करें। यदि आप फैक्ट्री में काम करते हैं तो ईयर प्रोटेक्शन का यूज़ करें, जिससे कि कान के अंदर की सुनने की नस और डैमेज ना हो और आपको यह आवाज़ कम महसूस हो। तीसरा तरीका आता है, आपको स्ट्रेस लेवल को कम से कम रखना है। समस्या क्या होती है, आप जितना स्ट्रेस में होंगे या चिंता करेंगे, एंग्जाइटी में होंगे, आप इस आवाज़ की तरफ उतना ज़्यादा ध्यान देंगे और आपको ये आवाज़ें, टिनाइटस की आवाज़ें और ज़्यादा परेशान करेंगी। तो करना क्या होता है कि आप जो है कुछ डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस करना चालू करिए, जिससे स्ट्रेस रिलीव हो सके। वॉक करना चालू करिए, डेली कुछ रूटीन एक्टिविटी अपनी फिक्स कर लीजिए, एक्सरसाइज करना चालू करिए। इन सब से आपका एंग्जाइटी लेवल थोड़ा सा डाउन होगा, डिप्रेशन वगैरह थोड़ा सा कम होगा और ये आवाज़ें आपको कम परेशान करेंगी। चौथा तरीका रहता है कि कोई भी चीज़ कान के अंदर बगैर डॉक्टर की सलाह के मत डालिए, चाहे कोई वो दवा हो, तथा कान की सफाई ना करें ईयरबड या किसी शार्प चीज़ की हेल्प से। क्योंकि होता क्या है, जब आप किसी चीज़ से सफाई करते हैं तो कई बार कान के अंदर का जो वैक्स है अंदर पुश होकर टिनाइटस की आवाज़ को बढ़ा सकता है। तथा अगर आप बगैर दिखाए हुए कोई ड्रॉप डाल रहे हैं तो उनकी वजह से इन्फेक्शन अगर बढ़ गया तो उसकी वजह से भी टिनाइटस की आवाज़ बढ़ सकती है। पांचवा तरीका आता है नींद का। नींद आपको प्रॉपर रखनी है, पर डे 7 से 8 घंटे की नींद जरूर लें। अगर आपकी नींद प्रॉपर नहीं है तो स्ट्रेस लेवल और एंग्जाइटी लेवल बढ़ेगा और वो टिनाइटस की आवाज़ को बढ़ाएगा। तो बॉडी को हील होने के लिए आपको टाइम देना है, जिससे ब्रेन भी रिलैक्स रहे। बगैर नींद के ब्रेन रिलैक्स हो ही नहीं सकता और रिलैक्स ब्रेन के बगैर आपको टिनाइटस की आवाज़ और ज़्यादा परेशान करेगी। नेक्स्ट तरीका आता है कि आपको खाने पीने में थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। जिनको भी ज़्यादा टी कॉफ़ी पीने की आदत है उसका सेवन कम से कम करें। स्मोकिंग और अल्कोहल को बिल्कुल बंद करें। स्मोकिंग और अल्कोहल से क्या होता है कि ये थोड़ा सा स्टिमुलेंट का काम करते हैं और उनकी वजह से एंग्जाइटी लेवल भी बढ़ते हैं और साथ में टिनाइटस की आवाज़ भी बढ़ती है, स्पेशली स्मोकिंग के साथ। और साथ में होता क्या है, अगर आप ड्रिंकिंग वगैरह करते हैं तो उसकी वजह से कुछ विटामिन जैसे B12 वगैरह की डेफिशिएंसी होती है और वो भी नर्व के हील होने में दिक्कत करती है और टिनाइटस की आवाज़ बढ़ती है। साथ में अगर आपकी उम्र 40 साल से ज़्यादा हो रखी हो, ये सातवां तरीका है, अगर 40 साल से ज़्यादा हो रखी हो तो एक आपको अपना रूटीन हियरिंग टेस्ट करवाना चाहिए। क्योंकि कई बार सुनने की नसों की कमजोरी की वजह से भी ये टिनाइटस की आवाज़ें आती हैं, जिसकी वजह से आपको परेशानी महसूस हो सकती है। अब हमको जानना है कि अगर आपको कान के अंदर टिनाइटस की आवाज़ आ रही हो तो रेड फ्लैग साइन क्या है, जिनकी प्रेजेंस में आपको तुरंत डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। पहली चीज, अगर आपको टिनाइटस की आवाज केवल एक कान में हो। दूसरा, अगर आवाज ये बहुत तेज है और आपको मेंटली डिस्टर्ब कर रही है और एंग्जाइटी लेवल बढ़ रहा है। तीसरा, अगर आपको सीटी की आवाज के साथ में चक्कर की समस्या है। चौथा, अगर आपको सीटी की आवाज के साथ में किसी बॉडी पार्ट में वीकनेस आ रही है या लकवे का शिकार हो रहे हैं तो तुरंत डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। हमको एक चीज जाननी चाहिए, टिनाइटस खुद एक रोग नहीं है, ये एक सिम्टम है
जो इंडिकेट करता है कि हो सकता है बैकग्राउंड में कोई बीमारी पड़ी हो। तो कभी अगर आपको ऐसा हो तो तुरंत डॉक्टर की सलाह लें, ईएनटी विशेषज्ञ को दिखाएं और सुनने की जांच कराएं और उचित उपचार लें। अभी मैंने आपसे होम रेमेडीज की जिक्र किया है। इन होम रेमेडीज की हेल्प से आप इस टिनाइटस की आवाज़ को काफ़ी कुछ कंट्रोल कर सकते हैं। बाकी डॉक्टर की दवाइयाँ काम करेंगी। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।